और अस तकी नाल नाल के करी आबादी इस टाइम पौनी ने अंदर ही है कितनी आबादी मतलब के मंगला डैम ने पौनी सी मुतासर है। इस साइड असें एक मस्जिद नजर आ रही है हवा ने चौल होने ने वजह जिन्हें की छल भी आखने उसने वजह से और स्पीड बोर्ड पौनी की उल्टी हुई किसी। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद करना सारे अपना भरा ठीक ठाक जिथे भी हो सो खुश बाश हो सो। इस टाइम में मौजूद हाँ डडियाल मोर कन्याल ने इलाके की। जिस तरह मैं पिछली वीडियो की सोंगी दसिया सा कुछ सूरताल चक रहे सी एक बार फिर मोर कन्याल से मंगला डैम की नीयत सुनी खिदमत की हाजिर हुआ। इस साइड हमारे तकने सो दो भाई मौजूद है और इस साइड फराज भाई दसो के तंबू ही मौजूद आ। तंबू इन्हें इतना इस वजह से लिया हुआ क्योंकि इन्होंने जो मकान से उनकी पानी आई चुका। असा आज इन्हें गलबात कर सो और अगर चलते सो कि मकान चेक करा सके करें मकानों की पानी या और कितना ज़्यादा पानी या और बाकी गल्ला बातें इन्हें कर सा ये असें इस बारे ही दसो। अस्सलाम वालेकुम भाई। क्या हाल है, ठीक हो? सबसे पहले अपना नाम दसो। आसिफ हुसैन। अच्छा ठीक है, तुम क्या नाम है? मोहम्मद आरिफ। मोहम्मद आरिफ ते आसिफ हुसैन। अच्छा दसो तुम मकान है पिछले? जी हाँ। डेरा है या मकान है? डेरा है मंझा। मंझा डेरा है। कितने टाइम से था मौजूद है डेरा? तकरीबन 8-10 साल है ये। हाँ सालों साल इतना तक पानी इतना होना या फर्स्ट टाइम इतना आया? नहीं पहले भी इतना रहा बारे है कि 2-4 साल को नहीं आया, उस तो बाद उन्नी चुना आया। तकरीबन 2-4 सालों बाद आया। जी हाँ। कितनी अंग मनी हुई? मंझा है कोई 10-15 अंग मनी हुई। सिर्फ तुमने डेरे की पानी दाखिल होया या और जो आस पास कार है उनकी दाखिल हुई गया? डेरे पर होया और भी अगे पिछा होना पूरा एरिया नहीं सारा मुतासर। हाँ जी हाँ। क्या बोले उससे? माला चुगने जगह को नहीं सारा जड़ा बंद हो गया बस है तो कोई यही फिरने नहीं चाहिए पानी इशने हो जाता। बिल्कुल जी, जिस तरह इन्होंने दसिया कि इस साइड पानी आई चुका है जिसकी वजह से सारा इलाका इस साइड जरा मंगला डैम ने नलटा चोना है मुतासर आ। अस जुलने अगर जुली तसों कि इन्होंने डेरा चेक कराने और अगर कोई कार अस की नाल मिले और इसमें जुली चेक करा सा कि इन्होंने इसलिए अंदर क्या कोई सूरत हाल पानी भी ना जाने खैर तुम दूर थोड़ा चेक करा सा हूँ आई जो जुलने मजीद गल्लां बातां होनियां रसूं। अस जी हूँ जाइए डेरे की तरफ और इस साइड तक ने सो पानी उसी नज़र आई रहा उसी अगर चलने जी आबादी मुतासर है वह अगर जुड़ी तो तुम दसा। इस साइड पानी सा इस जैसी फिर अस इधर आई गए। असा जी आई चुके हैं डेरे ने बाहर और इस साइड तक सो एक पुराने दौर ना खुआ ने बारे की तुम दसा कि कितना पुराना खुआ और इस साइड फराज भाई सबसे पहले कैमरा मरदे दसो कि डेरे ने क्या कोई सूरत हाल है और इस साइड कुछ मकान नाल ये भी मंगला डैम ने पानी सी मुतासर है। असना भाई मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा ये दसो कि पिछली बारी जरा पानी ऐसा या पिछले 2-3 साल पानी छना रहा कुत्थे तक छना रहा? पहले इत्थे ही छना होना सी बल्कि थोड़ा जहा वध हो जाना सी ते जुड़ना भी है कि अजे टाइम है पानी ना और मजीद हो सकना चढ़न तो मलू ये नाल हो जाना था नहीं। क्या समझने कि मजीद 400 जी पर आबादी है उत्थे तक जासी है नहीं क्योंकि इसना टोटल लेवल का 1242 तक का जो कि इस टाइम पूरा हो चुका। जी हाँ। तो ऊपर वैसे गुंजाइश रखी भी ने 8 फुट नहीं गुंजाइश 50 तक मुआवजे हुए। ठीक है उसने मैं सुनता वो इस वजह से रखी हुई क्योंकि सेम आ रहे हैं क्योंकि हूँ तो को पानी इतने तक इसने सेम तक काफ़ी ऊपर तक जानी पी। हाँ इस तरह इन मकान मुतासर करी रहा है मकान सारे हूँ सेम ही ना मलू। बिल्कुल। अच्छा ये सोना डेरा होना सा इस साइड जाला हिला लिया क्या कुछ इतना लिया होना सा बाकी और इतना माल डंगर अंदर नहीं सेफ सन ना हूँ बाहर बदे वे उधर नहीं बाड़ियाँ मलू तो तंबू शंबू लाया वा सर इस साइड ये भाई मौजूद है इन्हें गलबात करने। अस्सलाम वालेकुम। क्या भाई ठीक हो? तुम मकान है ये मकान साढ़े। अच्छा ठीक है। इससे पहले भी कोई इतने तक पानी या इन्हें मकान नहीं पहले डैमेज किया या फर्स्ट टाइम डैमेज है? फर्स्ट नहीं 10 साल लगे मैं डैम लाया उस तो बाद जो 3 साल तो पानी लगातार रखना रहा फिर 2-3 साल भी वक्फा रहा नहीं आया जिन्हें फिर आया फिर सब आया ना मकाना ने इसलिए क्या हुई सूरत हाल कुछ पानी लभना 3 रुपये। अच्छा हाँ सेम ही उसने वजह से इस तरह उसी ठीक है। और इसने नाल कितने कार है जो कि इस टाइम मुतासर है? 8-10 जेडे घर इन नाल पर 2-3 परली साइड पर जेड़ा ना दनान साहब ने सुनया असी ना वकील जी तो उन्होंने इलेक्शन लड़े सन उन्होंने मकान है वही मुतासर हाँ वही डैमेज बिल्कुल नाल रोड़ा नाल पानी लाना। अच्छा ठीक है। अच्छा ये दसी रो के उनका समझने के मजीद कोई पानी परेशानी चाहिए? हाँ जी पानी तो है ना कि 42 तो ऊपर कर सकूँ देखो क्या करना है फिर। ठीक है
ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਗਰ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋਣਗੀਆਂ ਤਾਂ ਫਿਰ ਵੀ ਚਾਂਸ हाँ फिर चांस बनाना है जो नाल आना वो अपना बर्दाश्त करो फिर कुछ करा मुझे तो कोई जगह दी थी कोई अगर पानी इतना तक आई जाना तो फिर सो क्या कर सो फिर क्या इतनी चाहिए जो भी क्या करता और जो तो जगह ही नहीं है तंबू हिंबू पर लासो या क्या होसी फिर तंबू क्या कर छत्ता चढ़ी जाता है ये उसी छत्तां पर- तंबू ला देने कोई ये तो जो तो कौन गई नहीं तंबू ऊपर ले आओ वो तो लाया ना उठे ही पानी है ना जब तक गया उठे एक तो जाता नहीं फिर ऊपर चढ़ जा इतना वैसे जो सर क्या हो जाए सड़का को जान देने ना तंबू लासो तो पुजी सन महकमे वाले आओ जी कुछ लाए ना अच्छा इस कुआ ने बारे की थोड़ा दसी रो के कितना पुराना कुआ ये आने सन 1976 च बनया 1976 ही बनता है 76 जी ये बनता है तू सो अपने वालिद साहब को सुनता सी नहीं या इधर मैं कोई मकामी इतने बंदे और मैं तो रहना रैशन आप इंग्लैंड मकान मालिक इंग्लैंड ना अच्छा ठीक है उन्होंने पानी है कि बढ़िया उसला 1976 ही बड़ा पुराना कुआ बड़ा पुराना कुआ है अच्छा ठीक है नाजरीन ने जिस तरह दसिया ही ना कि ला खूब बड़ा पुराना है इस टाइम ही तक की सकने हो क्या हुई कंडीशन ही है मोटर रुपये हुई पानी तो इस्तेमाल करने हो इस्तेमाल करना ठीक है जी और बाकी है कि तुम्हें पता भी है कि मंगला डैम के अंदर जड़े बेशुमार इस तरह खूह जड़े पुराने खूह वो मौजूद है और बाकी है कि उनसे कोई ड्रोन शॉट भी चेक कराने इस जगह ने कि ड्रोन व्यू किस तरह ने छनाया ताकि जड़े और मकान बाकी डुबे हुए पानी के अंदर वो इस तकी सको है तो कुछ ही पही रही गए अस हमारे मछुआ की नहीं गए तो को पही रही उम्र तो इतनी को नहीं लगनी लेकिन पही एक्सपर्ट है थकी गए उसे बड़ा भरा है कौन नहीं जी मछुए ने अंदर आसन जी मछुए ने अंदर मौजूद है जिस तरह की पही नज़ारे कराई रहे फेरी थोड़ी रहे इस साइड तक ने सो जरे असने पही पायलट है यूँ जी ये बिल्कुल है और इस साइड असना शारी मौजूद है और फराज भाई मौजूद है हाँ जी शाह जी क्या फील कर रहे हो हाँ हाँ मज़ा आ रहा है यकीन करो पानी पानी बिल्कुल जी पहले नज़ारे कराई रहे माशाल्लाह यकीन करो कितना मज़ा आ रहा है अस्सलाम वालेकुम भाई वालेकुम सलाम सोना का नाया मुर्तज़ा अच्छा कितने टाइम से मछुआ चलाने हो 5 साल हो गए 4-5 कितनी उम्र थी जी उम्र 16 साल 16 साल मतलब कि 11 साल शुरू किया जी सनकार कर जगह ऐसा हमने अच्छा जी ये डैम ने किनारे होने की वजह से फिर बिल्कुल छोटे जैसे उस टाइम ना रक्षा आना है मछुआ चलाने पे और बाकी है कि इस नज़ारे चेक करने हो सो कि माशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त नज़ारे और आसा तक की नाल के करीब आबादी इस टाइम पानी ने अंदर या कितनी आबादी मतलब कि मंगला डैम ने पानी से मुतासर है इस साइड असें एक मस्जिद नज़र आ रही है फराज भाई दसो इस साइड मस्जिद जो कि इस टाइम पानी ने जद की है मंगला डैम ने पानी नाल मुतासर है और बाकी इस साइड जिस तरह भाई पहले दसिया इंटरव्यू ने अंदर कि काफ़ी सारी साइड जी आबादी है सारी ये पानी से मुतासर ही फराज साहब कैसे फील कर रहे हो अल्हम्दुलिल्लाह जी काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस यही रहा फर्स्ट टाइम में बैठा मैं इस मछुए पर थोड़ा दिल है कि डर भी आया लेकिन यह है कि अस थोड़ा जहा एक्सप्लोर भी करना तकना कि केड़ी जगह डुबी हुई है जी जगह अस पहुंची सकें नेड़ा तक्या क्योंकि थोड़ा सा अगे भी जाना कुदरै तो बाकी अल्हम्दुलिल्लाह ज़बरदस्त शाह जी तो को भाई रहने कि मैं फर्स्ट टाइम बैठा था हर से मैं मछुआ चलाई ना मैं चला सा यकीन करो ना क्या करूँ वो मैं चलाई करता माड़ा यकीन करो खास कर मैं दफना है रटे लेना इन्हें को डर ही लगना है मैं क्या सी भाई कि इन्हें बनना यकीन करो रटे ले उसमें
इस साइड डेरे अंदर तो मशीन नज़र आई रही उसी टोक ली इसने टोक करने से, लेकिन पानी इसने जैसे ये कढ़ नहीं सके इसके अंदर मौजूद है। अगर कढ़न भी तो इसकी खुद रखन इस जैसे ये इतना ही है। और बाकी सामान वगैरह भी कमरे ने अंदर मौजूद था। और बाकी साइड खुली है तुम चेक लाने छे थोड़ी जी सी नज़र आई जाए। इस साइड तूता नाल बूटा तकने और सो छामा मारे उस साइड ही लगे हुए दो। सो की पता कि जेह्ड़े इस साइड डेरे होने उत्थे तूता ने बूटे जरूर होने क्योंकि उन्होंने छामे बंदे तैयारी अच्छा जान लगे हुए ना फिर तूता ने छामे बहने। बाकी ड्रोन आसना जा रहा जी। जिस तरह जी सोंगी सूरत हाल चक रही है मंगला डैम ने क्या सूरत हाल है मोर कन्याली साइडों और असल भाई मौजूद से इन्हें दसिया सकी कि एक स्पीड बोट पिछले दिनों की है डुबी हुई है। हादसा पेश आया किस वजह से हादसा पेश है? स्पीड ओवर होने हवा ने चोल होने की वजह से जिन्हें की छल भी आने उसने वजह से और स्पीड बोट पानी की उल्टी हुई सी। लेकिन 4 बंदे से 2 को जैकटा मौजूद सी 2 को जैकटा कौन मौजूद सी लेकिन इसने बावजूद वो भी बची गया अल्हम्दुलिल्लाह। किया कि भाई था मौजूद से ये फिर मछुआ किनते उतना पहुँची गए थे उन्होंने जल्दी रेस्क्यू करिंदा ने। और बाकी उम्मीद करने वीडियो पसंद आई वीडियो पसंद आई वीडियो लाइक कराए और सारे भैन भरा शेयर भी कराए। विकी दुआ की याद रखे दुआ कि अल्लाह ताला सारे की अपने हिफ्ज़-ओ-मान की रखो सलामत रखो। अगर ज़िंदगी फाक थी एक नई वीडियो मुलाकात होती अल्लाह सुनने वाला।